तो हेलो गाइस, आज आप लोग देख सकते हैं यहाँ चिड़ियाघर आ चुके हैं। यहाँ देख सकते हैं पीछे चिड़ियाघर है, पीछे पटना का चिड़ियाघर है। तो चलिए चलते हैं, आपको मिलवाते हैं चिड़ियाघर में, घूमते हैं चिड़ियाघर के अंदर इन करते हैं। तो यहाँ पे टिकट लेना पड़ेगा, तो टिकट लेके आपको मिलाते हैं, ठीक है। ब्रो, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। तो चलते हैं, आज लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ओके, थैंक्स यू, जय हिंद।